you will not see the recording actually. Yes. So let's see. The last topic we were discussing about, it was the ionization enthalpy. Okay. So let's start with ionization enthalpy. Ionization enthalpy. देखिए ionization enthalpy as we discussed is the amount of energy which is required to release outermost shell electron which are loosely bonded present in any gaseous isolated atom. मतलब आपके पास कोई gaseous isolated atom है, उस gaseous isolated atom में से कोई loosely bonded electron को release करने के लिए the energy which is required is called internal, is called ionization energy. उसको हम ionization energy और ionization enthalpy कहते हैं, ठीक है? But electron, okay, actually it happens that when we release one electron from outermost shell, the energy required is called first ionization enthalpy, and the energy required to release second electron is called second ionization enthalpy. So similarly, we have first, second, third, fourth ionization enthalpy. So we can understand it like this. Suppose we have an element A, okay. After releasing electron, it will change into A plus, and it has released one electron. And the ionization enthalpy which required for it is del H I equals to, suppose it may be मतलब कुछ हो सकती है, इसको मैं H one बोल देता हूँ, okay? We don't have any fixed amount of energy as it is a representative reaction, okay? So let's see next. If we have A plus ion and we want to remove one more electron from it to change it into A2 plus ion, okay, after releasing one electron, it will change into A2 plus, and the amount of energy which is required is del H2, okay, isko second ionization enthalpy kare. This is first ionization enthalpy, okay, and this is second ionization enthalpy, okay, and the energy required to release one more electron, suppose we have A 2 plus and I want to release one more electron out of it to change it into A 3 plus ion, so the energy required is called third ionization enthalpy. So here we want to relate them with each other, इनको एक दूसरे से relate करना चाहते हैं, तो समझना इस चीज को बहुत ध्यान से. First electron we have to remove from neutral atom, okay, and second electron we have to remove from positive ion, and third electron we have to remove from dipositive ion. So as we know that as the positive charge increases, जैसे जैसे positive charge increase होता है, the size of atom decreases या size of ion decreases, size decrease होता जाता है. Now it become difficult to release electron from positive ion, ठीक है, then neutral atom. Neutral atom के comparison में positive ion में से electron release करना मुश्किल है, because positive ion has less size, उसका size होगा it will be smaller, ठीक है, and its electron are more close to nucleus, वो electron जो है वो nucleus के ज्यादा पास होंगे. इसको आप यूँ समझ सकते हैं, suppose we have A plus and A, so this is A atom and electron is revolving here, okay, and this is A plus, so its size is smaller, इसका size छोटा है. तो यहाँ पर क्या है कि अगर हम कह रहे हैं कि जो distance है, distance between nucleus and electron is greater here and distance between nucleus and electron is smaller, so this nucleus will attract these electrons with great power, ठीक है? तो यहाँ पर इस electron को release करने के लिए आपको ज़्यादा energy required होगी, क्योंकि ये electron it is bounded by the attraction force of nucleus, ठीक है, ज़्यादा अच्छी तरह से bounded है. So यहाँ पर if we want to compare the different type of ionization energy, so we can compare it that del H I, so del H 1, okay, is less than del H2, and del H2 is less than del H3. So del H3, याद ध्यान रखना, ये ionization enthalpy को express कर रहा है. तो
जो थर्ड आयोनाइजेशन एंथैल्पी है इट विल बी ग्रेटर देन सेकेंड एंड सेकेंड विल बी ग्रेटर देन फर्स्ट. उसका रीजन आपको पता है कि थर्ड आयोनाइजेशन एंथैल्पी इज द रिक्वायर्ड एनर्जी टू रिलीज इलेक्ट्रॉन फ्रॉम डाई पॉजिटिव आयन. ठीक है, इसका साइज और भी छोटा हो गया है. तो ध्यान रखना, जितना साइज छोटा होता जाएगा एटम का या आयन का, उसमें से इलेक्ट्रॉन रिलीज करना इट विल बिकम मोर डिफिकल्ट. ठीक है, वो और डिफिकल्ट होता जाएगा, इसलिए यहां पर एनर्जी जो है वो इंक्रीज होती जा रही है. इट रिक्वायर ग्रेटर एनर्जी, इट रिक्वायर लेस एनर्जी. ठीक है, तो ये कुछ रिलेशन था इनके बीच में, फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड आयोनाइजेशन एनर्जी, जो आपको पता होना चाहिए. वन मोर थिंग कि आयोनाइजेशन एनर्जी इज ऑलवेज पॉजिटिव. आपकी जो आयोनाइजेशन एनर्जी है डेल एच आई, अगर मैं कहता हूं इट इज ऑलवेज पॉजिटिव. पॉजिटिव से मतलब क्या है कि पॉजिटिव का मतलब है कि एक्चुअली एंथैल्पी हम आगे पढ़ेंगे थर्मोडायनेमिक के अंदर, लेकिन अभी आप इसको ये समझे कि ये एनर्जी की फॉर्म है. एच जो है इट रिप्रेजेंट द एनर्जी. सो यहां मैंने लिखा है कि एनर्जी पॉजिटिव, इसका मतलब एनर्जी एड हो रही है. एनर्जी एड हो रही है तभी इसकी वैल्यू पॉजिटिव होगी. दैट मीन्स आपको इलेक्ट्रॉन रिलीज करने के लिए एटम को एनर्जी देनी पड़ती है, तो उसकी एनर्जी इंक्रीज हो जाती है. दैट्स व्हाई द आयोनाइजेशन एंथैल्पी, चेंज इन आयोनाइजेशन एंथैल्पी इज ऑलवेज ऑलवेज पॉजिटिव. ये हमेशा पॉजिटिव होता है, इस चीज को ध्यान रखें. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं इसी में आयोनाइजेशन एनर्जी में. अब मैं डिफरेंट एलिमेंट की आयोनाइजेशन एनर्जी को कंपेयर कर रहा हूं. ठीक है, नाउ आई एम कंपेयरिंग द आयोनाइजेशन एनर्जी ऑफ डिफरेंट एलिमेंट. सपोज वी हैव द सेकेंड पीरियड, सो इन विच वी हैव लिथियम, बेरिलियम, बोरॉन, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, क्लोरीन एंड नियोन. ओके, सो आई हैव रिटन सम ऑफ द एलिमेंट्स हियर. तो यहां मैंने कुछ एलिमेंट्स लिख दिए हैं एंड आई विल कंपेयर द आयोनाइजेशन एनर्जी ऑफ दीज एलिमेंट्स. इनकी आयोनाइजेशन एनर्जी को मैं यहां पर कंपेयर करूंगा. सो यहां पर कुछ एक्सेप्शन भी हैं जो दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू. ठीक है, तो इसको बहुत अच्छी तरह समझना. देखिए, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ लिथियम इज, आई एम जस्ट राइटिंग द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ वैलेंस शेयर. सो इट हैज 2s1, इट हैज 2s2, इट हैज 2s3, सॉरी 2s2 एंड 2p1. इट हैज 2s2 अब नहीं लिख रहा हूं मैं, आगे p को ही लिख रहा हूं, 2p2, इट हैज 2p3, इट हैज 2p4, इट हैज 2p5 एंड इट हैज 2p6. ओके, सो यहां एक क्वेश्चन बनता है. फर्स्ट क्वेश्चन इज दैट इफ वी सी द आयोनाइजेशन एंथैल्पी एंड ऑर्डर ऑफ आयोनाइजेशन एंथैल्पी दैट इज लाइक दिस. सो हियर एक क्वेश्चन अराइज, होना क्या चाहिए बेटा कि जब आप लेफ्ट से राइट की तरफ जाते हैं, व्हेन यू मूव फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, वी नो दैट द साइज ऑफ एलिमेंट डिक्रीजेस, साइज ऑफ एलिमेंट जो है वो डिक्रीज होता जाता है. तो उसके अकॉर्डिंग जितना छोटा एलिमेंट होगा उसके इलेक्ट्रॉन को रिलीज करना इट विल मोर डिफिकल्ट. ठीक है, वो ज्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा. सो हियर आई वॉन्ट टू से दैट आयोनाइजेशन एनर्जी ऑफ बेरिलियम इज ग्रेटर देन बोरोन. यहाँ एक क्वेश्चन बन रहा है, ऐसा क्यों है कि बेरिलियम की आयोनाइजेशन एनर्जी बोरोन से ज्यादा है. एक्चुअली व्हाट हैपन कि जो s, ध्यान रखना ऑर्बिटल है, ठीक है, s ऑर्बिटल जो है हैज मोर पेनिट्रेटिंग पावर. ठीक है, एंड इलेक्ट्रॉन्स आर नियर टू न्यूक्लियस के ज्यादा पास. पेनिट्रेटिंग पावर क्या होती है, आप देखिए, अगर मैं s ऑर्बिटल को बनाता हूं तो यू कैन सी इन s ऑर्बिटल्स द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इज क्लोज टू न्यूक्लियस के काफी पास होती है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी. बट इफ आई ड्रॉ द स्ट्रक्चर ऑफ p ऑर्बिटल, सो इन p ऑर्बिटल व्हाट हैपन, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इज अवे फ्रॉम न्यूक्लियस. जैसे ये न्यूक्लियस है तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या है, ऊपर है, नीचे है, इसके पास में बहुत कम है. सो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन जो है वो ज्यादा पेनिट्रेटेड किस में होते हैं, s ऑर्बिटल में. ये s ऑर्बिटल है, p ऑर्बिटल है. So it is difficult to release electron from s rather than p. ठीक है ना, p के comparison में s में electron release करना थोड़ा मुश्किल होता है. तो p के लिए हम यहाँ लिख सकते हैं कि इसमें electron जो है outermost shell का electron जो है p में है. ठीक है, तो electron is away from nucleus.
न्यूक्लियस, ओके, न्यूक्लियस से दूर है, सो इजी टू रिलीज, तो उसको रिलीज करना क्या हो गया बेटा, रिलीज, इट इज इजी टू रिलीज, उसको रिलीज करना आसान है, ठीक है, सो दैट्स व्हाई वी नीड लेस अमाउंट ऑफ एनर्जी टू रिलीज इलेक्ट्रॉन फ्रॉम पी इन कंपैरिजन टू एस। तो अगर ये क्वेश्चन आता है यहां से तो हम इसका रीजन बता सकते हैं, ठीक है, यहां से क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट, मूव फॉरवर्ड, आगे बढ़े, तो अगेन वी नो दैट द साइज इज डिक्रीजिंग कॉन्स्टेंटली, साइज डिक्रीज होता जा रहा है, दैट मीन्स द आयनाइजेशन एंथैल्पी शुड इंक्रीज, इंक्रीज होनी चाहिए, सो कार्बन की आयनाइजेशन एंथैल्पी ग्रेटर है, नाइट्रोजन की और भी ज्यादा है, बट हियर अगेन एक्सेप्शन कम्स, यहां वापस से एक्सेप्शन आ जाता है कि आयनाइजेशन एंथैल्पी ऑफ नाइट्रोजन इज ग्रेटर देन ऑक्सीजन, होना ही चाहिए कि ऑक्सीजन की ज्यादा होनी चाहिए, बिकॉज ऑक्सीजन हैज स्मॉलर साइज देन नाइट्रोजन, बट द आयनाइजेशन एंथैल्पी ऑफ नाइट्रोजन इज ग्रेटर देन ऑक्सीजन, कैन एनीबडी गिव मी द रीजन, कोई रीजन बता सकता है बेटा, व्हाई इज इट सो, व्हाई इट हैपेंस, कि व्हाई आयनाइजेशन एंथैल्पी ऑफ नाइट्रोजन इज ग्रेटर देन ऑक्सीजन, नो आइडिया, एक्चुअली व्हाई इज इट, ओके, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, यस यस यू आर राइट, द रीजन इज दैट इलेक्ट्रॉनिक, सो लेट मी एक्सप्लेन व्हाई इट हैपेंस, इफ वी सी द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ नाइट्रोजन, ठीक है, अगर हम नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन देखते हैं तो यू कैन सी देर आर थ्री इलेक्ट्रॉन इन पी सबशेल ऑफ नाइट्रोजन, ओके, सो दिस इज हाफ फिल्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, हाफ फिल्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन विच इज मोर स्टेबल, ठीक है, विच इज मोर स्टेबल, सो इट इज डिफिकल्ट टू रिलीज इलेक्ट्रॉन फ्रॉम स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, बट हियर इफ आई सी द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ ऑक्सीजन, सो इन टर्म ऑफ ऑक्सीजन यू कैन सी देर आर फोर इलेक्ट्रॉन इन पी, सो इट इज पार्शियली फिल्ड, इट इज पार्शियली फिल्ड, और वी नो दैट पार्शियली फिल्ड ऑर्बिटल्स आर लेस स्टेबल, इट इज लेस स्टेबल, सो यहां पर इलेक्ट्रॉन रिलीज करना इजी है, यहां इलेक्ट्रॉन रिलीज करना डिफिकल्ट है, ठीक है, तो इसमें ध्यान रखना है, इट इज डिफिकल्ट टू रिलीज इलेक्ट्रॉन, इसलिए इसकी आयनाइजेशन एनर्जी जो है, आयनाइजेशन एनर्जी और एंथैल्पी इज हाई, ओके, और इसमें रिलीज करना इजी है बिकॉज इट्स इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन इज पार्शली फिल्ड, ठीक है, पार्शली फिल्ड है, so it is easy to release electron, okay, that is the reason. Next देखते हैं, अब इसके बाद if we talk about fluorine, अगर हम fluorine की बात करते हैं, आप यहाँ पर क्या है कि fluorine has exceptionally small size, वैसे तो ये increase होगा but exceptionally small size, इसका size जो है बहुत छोटा होता है, ठीक है, and हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है उनको काफी अट्रैक्ट करके रखता है, ठीक है, सो दैट्स वाई इट इज वेरी डिफिकल्ट टू रिलीज इलेक्ट्रॉन फ्रॉम फ्लोरीन, सो दैट्स वाई इसकी जो आयनाइजेशन एंथैल्पी है इज वेरी हाई, बहुत हाई है, ठीक है, एंड इफ यू टॉक अबाउट द नियॉन, इसकी तो और भी ज्यादा हाई है, और इसका भी रीजन वही है, द रीजन इज सेम, बिकॉज नियॉन हैज स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, ठीक है, नियॉन का अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन देखते हैं तो वी कैन सी 2s2 2p6, दिस इज द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, दिस इज फुली फिल्ड इलेक्ट्रॉनिक फुली फिल्ड ऑर्बिटल, इट हैज फुली फिल्ड ऑर्बिटल, सो दैट्स व्हाई इट इज वेरी डिफिकल्ट टू रिलीज इलेक्ट्रॉन, सो इट इज मोस्ट स्टेबल, सबसे ज्यादा स्टेबल है, दैट्स व्हाई इसकी जो आयोनाइजेशन एंथैल्पी है, आयोनाइजेशन एंथैल्पी ऑफ नियॉन इज वेरी हाई, सबसे हाई है यहां पर, ठीक है, बट मोस्टली जो क्वेश्चन यहां पूछा जा रहा है, ध्यान रखना है, इन दो चीजों में क्वेश्चन मोस्टली पूछा जाता है, तो ये दीज टू यू नो फैक्टर्स कैन फ्रेम अ क्वेश्चन, सो जस्ट रिमेंबर दिस, इसको ध्यान रखें आप इसमें, ठीक है, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं अपन आयोनाइजेशन एंथैल्पी के बारे में, लेट्स रिमूव इट, इसको रफ कर रहा हूं मैं, ओके, लेट्स सी द फैक्टर्स अफेक्टिंग आयोनाइजेशन एंथैल्पी, व्हाट आर द रेस्पॉन्सिबल फैक्टर्स विच अफेक्ट द आयोनाइजेशन एंथैल्पी, लेट्स सी फैक्टर्स अफेक्टिंग
अफेक्टिंग आयोनाइजेशन आयोनाइजेशन एंथैल्पी एंथैल्पी. लेट्स टेक फैक्टर नंबर वन. ठीक है, लेट्स स्टार्ट विथ फैक्टर नंबर वन. एंड द फैक्टर नंबर वन इज, लेट मी स्टार्ट विथ, ओके, आयोनाइजेशन एंथैल्पी. यस, फर्स्ट फैक्टर नंबर वन इज साइज ऑफ एटम. ओके, हाउ इट अफेक्ट द आयोनाइजेशन एंथैल्पी. लेट्स सी, we know that the ionization enthalpy is inversely proportional to the size of atom. okay, why it so, aisa kyun hota hai samajhna abhi se. dekhiye, jaisa maine kaha, if the size of atom is greater, that means the electron will be far away from nucleus, there will be less attraction force of nucleus on outermost shell electron because size is greater. So we require less amount of energy to release the electron. Okay, but in case the size is small, electron is close to nucleus. Nucleus ke jyada pass hoga electron, and nucleus will have greater, you know, attraction power or effective nuclear charge on the electron. So that's why it will attract the electron with greater power. So it will be difficult to release electron. We require greater energy. So dhyan rakhna, size jitna bada hoga, इलेक्ट्रॉन रिलीज करना उतना ही इजी होगा. साइज जितना छोटा होगा, इलेक्ट्रॉन रिलीज करना उतना डिफिकल्ट हो जाएगा, आयोनाइजेशन एनर्जी बढ़ जाएगी. ठीक है, एंड द नेक्स्ट फैक्टर इज मैग्नीट्यूड ऑफ न्यूक्लियर चार्ज. सेकेंड इज मैग्नीट्यूड मैग्नीट्यूड ऑफ न्यूक्लियर चार्ज. ओके, हाउ डज मैग्नीट्यूड ऑफ न्यूक्लियर चार्ज अफेक्ट. सो फर्स्ट थिंग वी शुड नो व्हाट इज न्यूक्लियर चार्ज. Actually, we know that atom has protons in the nucleus. Okay, protons in the nucleus and electron in valence shell or orbit. So, जितने proton यहाँ पर है हमारे पास में, number of protons present in the nucleus, ठीक है, they are positively charged and they attract the electron. So, the charge present in nucleus is called nuclear charge. Nuclear charge, ध्यान रखना. जो न्यूक्लियस में जो चार्ज है बिकॉज ऑफ द पॉजिटिव प्रोटोन, दैट इज न्यूक्लियर चार्ज. सो हियर आई एम सेइंग जितना ज्यादा मैग्नीट्यूड होगा न्यूक्लियर चार्ज का, दैट मीन्स उतना ज्यादा ये प्रोटोन्स इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा. सो हियर वी कैन से कि आयोनाइजेशन एंथैल्पी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मैग्नीट्यूड मैग्नीट्यूड ऑफ न्यूक्लियर चार्ज. न्यूक्लियर चार्ज, अगर मैं न्यूक्लियस का चार्ज बढ़ाता जाऊंगा, it will be difficult to release electron. we will require greater amount of energy to release this electron. ठीक है, जितना चार्ज ज्यादा होगा इलेक्ट्रॉन को रिलीज करने के लिए, आपको उतनी ही ज्यादा एनर्जी रिक्वायर्ड होगी. एंड द थर्ड फैक्टर इज स्क्रीनिंग इफेक्ट. नंबर थ्री, स्क्रीनिंग इफेक्ट, इफेक्ट ऑफ इनर इलेक्ट्रॉन, इनर इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन, इनर इलेक्ट्रॉन्स का स्क्रीनिंग इफेक्ट. अब ये स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या होता है, लेट्स सी. स्क्रीनिंग इफेक्ट इज आल्सो कॉल्ड शील्डिंग इफेक्ट. ध्यान रखना, इसको शील्डिंग इफेक्ट भी कहते हैं हम लोग. बट व्हाट डज इट मीन, इसका मतलब क्या है, लेट्स सी. लेट्स टेक एन एग्जांपल. ओके, सपोज वी हैव टू शेल एंड वी हैव सम इलेक्ट्रॉन्स ऑलरेडी प्रेजेंट इन दिस शेल, इनर शेल. इस अंदर वाले शेल में सपोज हमारे पास ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, एंड आउटर मोस्ट शेल हैज टू इलेक्ट्रॉन. इसमें दो ही इलेक्ट्रॉन है, सो लेट्स नो 10 इलेक्ट्रॉन्स हियर. ओके, सो व्हाट विल हैपन, वी नो दैट न्यूक्लियस अट्रैक्ट द आउटर मोस्ट शेल इलेक्ट्रॉन्स टुवर्ड्स इटसेल्फ. न्यूक्लियस आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा. बट वी ऑल्सो नो दैट दीज इलेक्ट्रॉन्स हैव सेम चार्ज. दिस इज ऑल्सो नेगेटिवली चार्ज, दिस इज ऑल्सो नेगेटिवली चार्ज. सो सेम चार्ज इलेक्ट्रॉन विल रिपेल ईच अदर, दे विल रिपेल ईच अदर. ये क्या लगेगा यहां पर, रिपल्शन लगेगा, रिपल्शन. ठीक है, रिपल्शन ड्यू टू सेम नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन. इलेक्ट्रॉन पर जो सेम नेगेटिव चार्ज है, बिकॉज ऑफ इट देयर विल बी अ रिपल्शन. सो अब हमें पता है कि जो यहां पर इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट किया कर रहा था न्यूक्लियस, ठीक है, सो इट विल अट्रैक्ट द आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन विद लेस पावर. उसके कम पावर लगा पाएगा, बिकॉज हियर देयर इज अ रिपल्शन एज वेल. यहां पर रिपल्शन भी है, ठीक है. तो यहां रिपल्शन जो हो रहा है बेटा, ध्यान रखना, रिपल्शन जो हो रहा है, इसको तो हम क्या बोल रहे हैं, दैट इज कॉल्ड
स्क्रीनिंग इफेक्ट, सॉरी दैट इज कॉल्ड स्क्रीनिंग इफेक्ट, इसको तो हम स्क्रीनिंग इफेक्ट कह रहे हैं। तो स्क्रीनिंग इफेक्ट हमेशा क्या करता है, साइज को इंक्रीज करने की कोशिश करता है, बिकॉज इनर इलेक्ट्रॉन विल रिपल द आउटर इलेक्ट्रॉन, बाहर वाले इलेक्ट्रॉन को वो रिपल करेंगे, दैट इज स्क्रीनिंग इफेक्ट। एक चीज और साथ में एक्सप्लेन कर रहा हूं मैं, दैट इज इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, यानी अब जो न्यूक्लियस इस पर चार्ज डाल रहे हैं, ठीक है, दैट इज इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। और ध्यान रखिए बेटा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इज ऑलवेज लेस देन न्यूक्लियर चार्ज, क्योंकि अब ये इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज किसके इन्फ्लुएंस में है, स्क्रीनिंग इफेक्ट के इन्फ्लुएंस में। तो हम यह कह सकते हैं कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जो होता है, चार्ज इज इट इज इक्वल टू न्यूक्लियर चार्ज माइनस स्क्रीनिंग इफेक्ट, यानी स्क्रीनिंग इफेक्ट को आप सेपरेट कर दें, ठीक है, जो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन को रिपल्शन कर रहा है उसको सेपरेट कर दें, किसमें से, न्यूक्लियर चार्ज में से। अब जो बच गया रेस्ट ऑफ द चार्ज ऑफ द न्यूक्लियस इज कॉल्ड इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, ठीक है। तो अब यहां हम क्या बताना चाह रहे हैं, स्क्रीनिंग इफेक्ट ऑफ इनर इलेक्ट्रॉन। अगर इनर इलेक्ट्रॉन ज्यादा स्क्रीनिंग करते हैं, दैट मीन्स ये आउटर इलेक्ट्रॉन को बाहर की ओर धकेलेंगे ज्यादा, ठीक है, दैट मीन्स दे विल इंक्रीज द साइज ऑफ इलेक्ट्रॉन, सॉरी एटम्स। सो एनी फैक्टर विच इंक्रीज द साइज ऑफ एटम विल हेल्प आयोनाइजेशन एनर्जी टू रिलीज द इलेक्ट्रॉन। तो इसका मतलब ये हुआ कि आयोनाइजेशन एनर्जी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू स्क्रीनिंग इफेक्ट। इट मींस अगर स्क्रीनिंग इफेक्ट बढ़ता है, ठीक है, अगर स्क्रीनिंग इफेक्ट इंक्रीज होता है, डेफिनेटली साइज ऑफ एटम जो है इट विल इंक्रीज। इफ साइज ऑफ एटम इंक्रीज, सो रिलीज ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है, ठीक है, या सॉरी एनर्जी रिक्वायर्ड टू रिलीज इलेक्ट्रॉन इट विल बी डिक्रीज, है ना, वो डिक्रीज हो जाएगी। और अगर एनर्जी डिक्रीज होगी, दैट मीन्स आयोनाइजेशन एनर्जी अपने आप, क्योंकि एनर्जी वही, आयोनाइजेशन एनर्जी वही तो है, एनर्जी रिक्वायर्ड टू रिलीज द इलेक्ट्रॉन, तो वो अपने आप डिक्रीज हो जाएगी। तो दिस इज द इफेक्ट ऑफ स्क्रीनिंग, ठीक है। नेक्स्ट इज पेनिट्रेशन इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रॉन, फोर्थ इज पेनिट्रेशन इफेक्ट। इसको रफ कर रहा हूं, लेट्स सी, पेनिट्रेशन इफेक्ट, नंबर फोर फैक्टर इज पेनिट्रेशन इफेक्ट। सो व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ पेनिट्रेशन, एक्चुअली अभी राइट नाउ आई टोल्ड यू दैट एस हैज ग्रेटर पेनिट्रेशन इफेक्ट देन पी। पेनिट्रेशन इफेक्ट का मतलब है कि किसी ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन है वो न्यूक्लियस के कितना क्लोज है, हाउ क्लोज दे आर टू द न्यूक्लियस, ओके, क्लोजर दे आर टू द न्यूक्लियस मोर विल बी द पेनिट्रेटिंग पावर एंड इट विल बी मोर डिफिकल्ट टू रिलीज देम। सो अगर हम पेनिट्रेशन पावर की बात करते हैं, सो एस हैज ग्रेटर पेनिट्रेशन पावर देन पी, पी हैज ग्रेटर पेनिट्रेशन पावर देन डी, एंड डी हैज ग्रेटर पेनिट्रेशन पावर देन एफ, ठीक है। तो ये पेनिट्रेशन पावर को बता रहा है कि कौन किस ऑर्बिटल का इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के कितना क्लोज है। एफ इज द क्लोजेस्ट टू द न्यूक्लियस एंड एफ इज द फर्देस्ट फ्रॉम द न्यूक्लियस, ये न्यूक्लियस से सबसे दूर मिलेगा आपको, ठीक है। तो इसके अंदर ये मान लो कि आप आयोनाइजेशन एनर्जी को अगर मैं कंपेयर करता हूं पेनिट्रेशन से, सो इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पेनिट्रेशन इफेक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर पेनिट्रेशन इफेक्ट बढ़ता है, ठीक है, तो क्लोजनेस ऑफ इलेक्ट्रॉन टू न्यूक्लियस वो बढ़ेगी और इट इज डिफिकल्ट टू रिलीज इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन को रिलीज करना इट विल बिकम डिफिकल्ट। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, ओके, आई थिंक पेनिट्रेशन पावर क्लियर है बेटा। चलिए आगे चलते हैं, एंड द नेक्स्ट इज द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन, नंबर फोर इज इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन, हाउ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन अफेक्ट द आयोनाइजेशन एनर्जी। सो एज वी डिस्कस अर्लियर दैट स्टेबल द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन ऑफ एटम मोर डिफिकल्ट इट इज टू रिलीज द इलेक्ट्रॉन। जैसे अगर हमारे पास में स्टेबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक
कॉन्फिग्रेशन, ठीक है, कॉन्फिग्रेशन की स्टेबिलिटी को अगर मैं इंक्रीज करता हूं, ठीक है, देन इन दैट केस व्हाट विल हैपन, इन दैट केस व्हाट विल हैपन विल बी डिफिकल्ट, रिलीज ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो डिक्रीज हो जाएगा बिकॉज इट इज मोर स्टेबल एंड वी रिक्वायर एनर्जी टू रिलीज इलेक्ट्रॉन. इलेक्ट्रॉन को रिलीज करने के लिए एनर्जी वो क्या होगी, इंक्रीज हो जाएगी. तो दैट मीन्स ये है कि अगर स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्फिग्रेशन की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, तो इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आयोनाइजेशन एंथैल्पी. तो वो आयोनाइजेशन एंथैल्पी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है. सो हियर वी कैन राइट आयोनाइजेशन एंथैल्पी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्टेबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन की स्टेबिलिटी जितनी ज्यादा होगी, इलेक्ट्रॉन को रिलीज करना उतना ही मुश्किल होगा. स्टेबिलिटी से मतलब क्या है, स्टेबिलिटी से मतलब है हाफ फिल्ड एंड फुली फिल्ड. ओके, इफ वी हैव हाफ फिल्ड एंड फुली फिल्ड ऑर्बिटल सो दे आर मोर स्टेबल, सो इट इज मोर डिफिकल्ट टू रिलीज इलेक्ट्रॉन आउट ऑफ देम. इन केस ऑफ पी वी नो दैट पी थ्री एंड P6 ये ज्यादा स्टेबल है. इन केस ऑफ डी D5 एंड D10 दे आर मोर स्टेबल. इन केस ऑफ F F7 एंड F14 दे आर मोर स्टेबल. ठीक है, अगर इन ऑर्बिटल्स की हम बात करते हैं, ठीक है, सब शेल की बात करते हैं, तो वी नो दैट इफ P हैज 3 इलेक्ट्रॉन इट इज हाफ फिल्ड, इफ P हैज 6 इलेक्ट्रॉन इट इज फुली फिल्ड. सो दे आर स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन. सिमिलरली D5 D7 आर हाफ फिल्ड ऑर्बिटल एंड D10 एंड F14 आर फुली फिल्ड ऑर्बिटल. सो दीज टाइप ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन इज मोर स्टेबल. ठीक है, तो ये हमारे पास में दीज आर द फैक्टर्स विच अफेक्ट आयोनाइजेशन एंथैल्पी, जो आयोनाइजेशन एंथैल्पी को अफेक्ट कर रहे हैं. नाउ वी कैन सी द ट्रेंड और वेरिएशन ऑफ आयोनाइजेशन एंथैल्पी इन पीरियोडिक टेबल इन डिफरेंट ग्रुप्स एंड पीरियड. तो पीरियड और ग्रुप में हम आयोनाइजेशन एंथैल्पी का ट्रेंड देख सकते हैं किस तरह से चेंज हो रहा है. लेट्स सी. ओके, नेक्स्ट इज वेरिएशन ऑफ आयोनाइजेशन एंथैल्पी इन पीरियोडिक टेबल. लेट्स सी इन पीरियोडिक टेबल. सो वी नो दैट इन पीरियोडिक टेबल देयर इज अ ग्रुप एंड हियर वी हैव पीरियड. ठीक है, दिस साइन शोज द ग्रुप, दिस साइन शोज द पीरियड. सो एज वी मूव लेफ्ट टू राइट इन पीरियड एंड वी नो दैट साइज ऑफ एटम इंक्रीज होता है, हमें पता है, सॉरी डिक्रीज, साइज ऑफ एटम डिक्रीजेस अप टू हेलोजन 17th ग्रुप तक तो डिक्रीज होगा. एंड ड्यू टू द डिक्रीज इन साइज एफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज और न्यूक्लियर चार्ज वी कैन से इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीजेस. और हमने पढ़ा है कि जहां इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है इट बिकम्स मोर डिफिकल्ट टू रिलीज इलेक्ट्रॉन. सो दैट्स व्हाई आयोनाइजेशन एनर्जी इंक्रीजेस. ठीक है, व्हाइल यू आर मूविंग लेफ्ट टू राइट इन पीरियोडिक टेबल. ठीक है, इन पीरियड, हियर वी आर टॉकिंग अबाउट इन पीरियड व्हाइल यू आर मूविंग फ्रॉम लेफ्ट टू राइट द आयोनाइजेशन एनर्जी इंक्रीजेस. व्हाइल यू आर कमिंग डाउन द ग्रुप, जब आप ग्रुप में नीचे की तरफ आ रहे हैं तो नीचे की तरफ आने पर क्या होगा, साइज ऑफ एटम का साइज क्या होगा, इंक्रीज होता है. इफ साइज ऑफ एटम इंक्रीजेस सो न्यूक्लियर चार्ज नो सो डिस्टेंस बिटवीन इलेक्ट्रॉन एंड न्यूक्लियस क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है. एंड वी नो दैट ग्रेटर द डिस्टेंस बिटवीन इलेक्ट्रॉन एंड न्यूक्लियस लेस विल बी द अट्रैक्शन फोर्स ऑन इलेक्ट्रॉन पर अट्रैक्शन फोर्स उतनी ही कम होगी. सो इस वजह से क्या होगा, आयोनाइजेशन एनर्जी विल डिक्रीज व्हाइल यू आर मूविंग डाउन द ग्रुप. ठीक है, इन ग्रुप इट इज
ग्रुप, ये ग्रुप की बात है और वो पीरियड की बात है उस तरफ। सो आई थिंक इट इज क्लियर कि ग्रुप में चेंज होगी किस तरह से और पीरियड में किस तरह से चेंज होगी, बट देर आर सम एक्सेप्शन विच वी हैव ऑलरेडी डिस्कस, जहां वी हैव स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन, दैट इज एक्सेप्शन। अगर स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन है दैट विल बी एक्सेप्शन, वो एक्सेप्शन रहेगा, तो यू हैव टू रिमेंबर दैट, वो चीज आपको याद रखनी पड़ेगी, ठीक है। सो